नमस्ते दोस्तों, हमारे चैनल DRX आगम कुमार पर आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे एक आम समस्या के बारे में, लगातार हिचकी। हम जानेंगे कि ये क्यों होती है, इसके कुछ सरल उपाय क्या हैं और कौन कौन सी दवाएं हैं जो बिना डॉक्टर की पर्ची के ली जा सकती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले समझते हैं कि हिचकी क्या होती है। हिचकी तब होती है जब हमारी डायाफ्राम, जो फेफड़ों के नीचे होता है, अचानक सिकुड़ता है। इससे हमारी वोकल कॉर्ड्स जल्दी से बंद होती हैं, जिससे एक की आवाज निकलती है। कभी कभी यह सामान्य है, लेकिन जब ये बार बार होती है तो यह समस्या बन सकती है। लगातार हिचकियां होने के कुछ सामान्य कारण: 1. जल्दी खाना या अधिक खाना। 2. सोडा या शराब पीना। 3. अचानक तापमान में बदलाव। 4. तनाव या उत्साह में आना। 5. डायाफ्राम में जलन, जैसे एसिड रिफ्लक्स से। कभी कभी बस वही मसालेदार खाना आपको परेशान कर देता है। अब जानते हैं हिचकियों के लिए घरेलू उपाय। अगर आपको हिचकियां आ रही हैं, तो कुछ घरेलू उपाय हैं जो आप आजमा सकते हैं। 1. श्वास रोकना। गहरी सांस लें, उसे रोकें और 10 तक गिनें। 2. ठंडा पानी पीना। धीरे धीरे ठंडा पानी छोटे घूंटों में पिएं। 3. चीनी का उपाय। 1 चम्मच चीनी निगलें, ये हिचकियों को रोक सकता है। 4. घुटनों को छाती के पास लाना, इससे डायाफ्राम आराम कर सकता है। 5. नींबू चबाना। खट्टा स्वाद हिचकियों को रोक सकता है। अगर घरेलू उपाय काम नहीं करते, तो कुछ ओवर द काउंटर दवाएं भी मदद कर सकती हैं। 1. एंटासिड्स, जैसे जेलुसल या टम्स, ये पेट के एसिड को कम करते हैं। 2. पेपरमिंट ऑयल कैप्सूल, ये डायाफ्राम को आराम देते हैं। 3. सिमेथिकोन गैस एक्स जैसी दवाएं सूजन को कम करती हैं, जो हिचकियों को बढ़ा सकती हैं। हमेशा पैकेजिंग पर दिए गए डोज का पालन करें। अब जानते हैं डॉक्टर को कब दिखाएं। अगर हिचकियां 48 घंटे से अधिक चलती हैं, तो ये किसी गंभीर समस्या का संकेत हो सकता है। ऐसे में डॉक्टर से सलाह लेना जरूरी है। तो दोस्तों, ये थी जानकारी लगातार हिचकियों के बारे में। अगली बार जब आपको हिचकियों से परेशानी हो, तो इन उपायों को आजमाएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और स्वास्थ्य संबंधी और टिप्स के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। स्वस्थ रहें, खुश रहें।